हेलो गाइस, आज के वीडियो में हम अनबॉक्स करने वाले हैं हेडफोन जो कि बोट नाम की कंपनी की तरफ से है। तो लेट्स अनबॉक्स इट। दोस्तों, ये हेडफोन मैंने अमेज़ोन से मंगवाया है जो कि लगभग मुझे 600 रुपये का पड़ा। अगर आप इसको फ्लिपकार्ट से मंगाना चाहते हैं तो 700 रुपये में पड़ेगा, पता नहीं क्यों। तो हम अंदर देख लेते हैं हेडफोन को। दोस्तों, इस तरह की पैकेजिंग में आता है ये हेडफोन। तो हम इसको बाहर निकालते हैं अपने हेडफोन को। ये देखिए दोस्तों, ये हेडफोन है विथ माइक। इसको हम रख देते हैं और देखते हैं अंदर क्या है। खाली। तो दोस्तों देखिए, ये पूरे प्लास्टिक बॉडी से बना हुआ है, काफ़ी स्ट्रॉन्ग लग रहा है। तो आप इसको एडजस्ट कर सकते हैं, इसके हेड को। ये देखिए इस तरह से, और दूसरी साइड से आप निकाल सकते हैं। आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी अगर आपका हेड थोड़ा बड़ा है। ये आपके हेड पे पूरी तरीके से फिट आ जाएगा। यहाँ पे आपको अगर कॉलेज में बैग्स में भर के ले जाना है या कहीं पे भी ले जाना है तो आप इसको इस तरीके से फोल्ड कर सकते हैं। अगर आप ज़्यादा देर तक हेडफोन लगा के रखते हो, दर्द ना हो, उसके लिए आपको यहाँ पे कफ दिए गए हैं। ये काफ़ी सॉफ्ट है। ये देखिए आपके सर की तरफ भी है। तो दोस्तों, काफ़ी साउंड इसका अच्छा था। जिस तरीके से इसका नाम है बेस हेड, इसमें काफ़ी अच्छी बेस आ रही थी। अगर आप चाहते हैं कि मैं इसका डिटेल रिव्यू बनाऊं तो आप ज़रूर कमेंट करें। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो लाइक करिए, शेयर करिए।